First of all, I hope everyone clear the concept of basic pointer. Okay, now you start the typing. That is, first of all, you have to declare one variable, that is integer x equal to 10. Okay. Yes. Hashing group. IO stream we have to use. Yes, using namespace std also required. Okay, then echo main, integer main. We have to take main variable. Yes, main for program execution, main is required. Start it and enter curly brackets. In fact, we have to return the value. Okay, return zero is must. Okay, fine. So we have to check single pointer, double pointer, what exactly happened. Yes, fine. So declare one variable, integer x equal to 10. Yes. Integer x equal to 10. Yes, enter. X equal to ampersand of. Then we have to declare integer. No. Okay, ampersand of p. P is a pointer variable. Okay. Before that statement, we have to declare pointer type of variable first. So kya aega? Integer star, integer data type of pointer, and the variable. Which variable he allocated the hold the address of that variable should be same data type. Okay, yes, integer star p. Star indicates it's a pointer type of variable, and semicolon is required. Okay, so it's correct. That is integer x equal to 10. Then integer star p means star indicates it's a pointer type of variable, and the x, it's not x equal to ampersand p. It's not like that. P holds the address of x variable. मतलब मेमोरी में कैसे डिक्लेयर होगा x 10 वैल्यू 10 वैल्यू कहां स्टोर होगी अलग मेमोरी लोकेशन में दैट इज 10 व्हाटएवर इट मे बी एंड p होल्ड्स द एड्रेस ऑफ दैट वेरिएबल सो यहां पे आएगा यस इंस्टेड ऑफ p वी हैव टू राइट x ओके यस देयर इज x एंड हियर इज Okay, now display C out X. Now we have to display X. Means X mein kya print hoga? 10. Dear student, just check the pointer concepts, how the pointer will work. Single pointer, double pointer, likewise. Okay, C out X. Yes, enter. C out P. Okay, again. Right, we have to write second C out statement. Yes, C out P. Okay, and enter C out star P. C out star indicates what it P pointer holds the address of that variable. It accesses the value of that variable. That's why star P is required. Okay, just run it out. Run it out. Yes. Now we check. What is the output of it? Yes, we have to. Yes, actually, it gives the answer, but we have to take slash t, either slash n, endl statement. We have to use okay, because output is in straight line, right? Fine. So we have to give that point here. No, here is endl. Yes, again we have to write here and n. Yes, run it now. Yes, just check the output now.
यस जस्ट कॉन्सेंट्रेट. फर्स्ट सी आउट एक्स, एक्स में क्या डिस्प्ले हो गया, 10 की वैल्यू. ओके 10 इज अ वैल्यू ऑफ एक्स. सेकेंड पी होल्ड्स द एड्रेस ऑफ दैट एक्स, मीन्स एक्स का जो मेमोरी लोकेशन में स्टोर हो चुका था एक्स वेरिएबल, उसका एड्रेस पी ने होल्ड किया, दैट्स व्हाई डिस्प्ले द पी. एंड अगेन स्टार पी मीन्स अगेन इट डिस्प्ले द वैल्यू ऑफ दैट वेरिएबल दैट होल्ड्स द एड्रेस. ओके मतलब जो वेरिएबल का एड्रेस होल्ड किया है उसका वैल्यू डिस्प्ले किया. ओके दिस इज अ सिंगल पॉइंटर, वी कैन से जस्ट गिव द कमेंट इंस्टेड ऑफ इंटीजर स्टार पी इज सिंगल पॉइंटर. ओके सो वी हैव टू गिव हियर दैट इज सिंगल पॉइंटर. यस दिस इज सिंगल पॉइंटर. Okay, now we have to use double pointers. So what exactly the double pointer is? For declaration, go upper side. Declaration में हमें क्या करना पड़ेगा? Integer double star q. Okay? Yes. Okay. Integer star star q. Means we are using second pointer here. Okay. Q is nothing but q is what? क्यू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, डबल पॉइंटर. सो डबल पॉइंटर का कंसेप्ट क्या, जस्ट गिव द कमेंट हियर दैट इज डबल पॉइंटर. जस्ट गिव द कमेंट ऑफ वेरिएबल क्यू के बाद क्या आएगा, दिस इज डबल पॉइंटर. ओके पॉइंट फाइन. ओके इट्स डबल पॉइंटर एंड इट होल्ड्स द एड्रेस ऑफ अनादर पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल. मीन्स स्टेटमेंट क्या आएगा, पी इक्वल टू एम्पर्सेंट ऑफ एक्स को टैप एंटर करना है और वहां पे हम लोग लिखेंगे, मतलब दूसरे पॉइंटर टाइप के वेरिएबल का वो एड्रेस पॉइंट कर रहा है. इसका मतलब क्या आएगा, q equals to ampersand of p. आई होप एवरीवन क्लियर नाउ. q equals to ampersand of p. एग्जैक्टली राइट. मीन्स डबल पॉइंटर कंसेप्ट है, ये इसको होल्ड कर रहा है, इट होल्ड द एड्रेस ऑफ अनदर पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल. p जो पॉइंटर है उसका एड्रेस होल्ड कर रहा है. इसका मतलब क्या हुआ, q इक्वल टू एम्पर्सेंट ऑफ p. अभी हम लोग किसको डिस्प्ले करेंगे, नाउ राइट इट डाउन सी आउट आफ्टर p स्टार p. ओके वी हैव टू राइट, अभी हमें क्या प्रिंट करना है, सी आउट q. ओके अभी हम प्रिंट करेंगे सिंगल q एंड सेमीकोलन, देन वी हैव टू प्रिंट सी आउट स्टार q एंटर. यस सी आउट मतलब स्टार क्यू, मतलब क्यू कौन सी वैल्यू डिस्प्ले कर रहा है. स्टार मतलब वैल्यू, बट जिस पॉइंटर की जिसका एड्रेस वेरिएबल का होल्ड कर रहा है उसकी वैल्यू क्या होती है वो हमें देखना है. एंटर एंटर अगेन वी हैव टू डिस्प्ले सी आउट डबल स्टार क्यू. सो व्हाट एग्जैक्टली हैपेंस दैट वी नीड टू सी. सी आउट डबल स्टार क्यू देन एंड एल. Now we have to check it. Okay, fine. It's clear to everyone. Okay, just run karo program ko. Now I hope everyone clear now this concept. Dear students, it's clear. Yes. Just focused on all these things. Just minimize the output window and show the program. Yes. Slightly minimize. Okay. Again, we have to revise all the task. Okay. Okay, fine. First, humne kya display kiya? X. X is 10. Then second, see out P. P is address, memory location. Then see out star P. Again, it display the value. Then see out Q. Q kya kar raha hai? Q holds the address of another pointer type of variable, that is P. So P ka jo address hai, wo usne next is mein store kiya. Just clear everyone. Then next, see out star C, star Q. Just check P ka address and P ने जिस X को होल्ड किया था वो और स्टार Q की वैल्यू देखो, बोथ आर द सेम. एवरी वन एग्री विद दिस, मतलब दोनों का एड्रेस सेम आ रहा है. इसका मतलब है Q ने किसको होल्ड किया था, एड्रेस ऑफ अनदर पॉइंट ऑफ वेरिएबल. मतलब Q का खुद का एड्रेस तो अलग रहेगा, वो ऊपर डिस्प्ले हो रहा है. मैं फिर से बताती हूँ, लास्ट का 0xF FFD0D76070 ये खुद का क्यू का एड्रेस है, क्योंकि जैसे हम लोग मेमोरी में वेरिएबल डिक्लेयर करें उसका खुद का एड्रेस रहेगा. और वो क्यू किसको होल्ड कर रहा है, एड्रेस ऑफ अनदर पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल, बट वो एड्रेस उसकी वैल्यू हो गई. समझ में आया सबको डबल पॉइंटर का कंसेप्ट.
I hope everyone agree with this. It's clear or not what I'm saying? समझ में आ रहा है सबको? मतलब p किसको होल्ड कर रहा है, x का एड्रेस होल्ड कर रहा है, जो जो एड्रेस है वो q की वैल्यू हो गई. समझ में आ रहा है सबको? मतलब स्टार q किया तो वो क्या डिस्प्ले कर रहा है, देखो स्टार q किया तो जो सेकंड आउटपुट की लाइन है देखो, सी आउट p, मतलब उसने p का एड्रेस दिखाया, मतलब p का जो एड्रेस है वो q का क्या हो गया, वैल्यू. और q का खुद का एड्रेस क्या है, वो है 6070. क्लियर टू एवरीवन? आई होप इट्स क्लियर नाउ. इट्स क्लियर टू ऑल? यस डियर स्टूडेंट, प्लीज. यस. एंड सी आउट डबल स्टार q, व्हाट सेज सी आउट डबल स्टार q, मतलब जिस इमेज इन द डायग्राम x की वैल्यू 10 है, उसका एड्रेस है लेट से 606c, उसको होल्ड किया p ने, फिर p का जो एड्रेस है उसको होल्ड किया q ने, और q की वैल्यू हो गई 606c, बट q का खुद का एड्रेस है 6070. क्लियर टू ऑल? और डबल स्टार q मैंने प्रिंट किया, मतलब q क्या बोल रहा है, q पहला स्टार q मतलब इट होल्ड्स द एड्रेस ऑफ अनदर टाइप ऑफ पॉइंटर वेरिएबल दैट इज p. p का एड्रेस आएगा, फिर दूसरा स्टार आएगा वैल्यू एट दैट पॉइंटर, मतलब जो 606c जो एड्रेस है उसने कौन सी वैल्यू होल्ड की, x की वैल्यू क्या है 10, दैट्स व्हाई इट डिस्प्लेस 10 हियर. आई होप एवरीवन क्लियर नाउ द डबल पॉइंटर कॉन्सेप्ट. नाउ इट्स एग्री टू ऑल, प्लीज गिव मी द एक्नॉलेजमेंट. यस. इफ आई एम टेकिंग ट्रिपल पॉइंटर, देन व्हाट विल हैपन, जस्ट टेक थर्ड वेरिएबल इंटीजर ट्रिपल स्टार r, जस्ट टेक द r वेरिएबल. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, पॉइंटर टाइप के वेरिएबल को हम लोग जो डिक्लेयर कर रहे हैं वो क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है. ओके, देन विल सी पॉइंटर अरिथमेटिक. ओके फाइन, जस्ट एंटर इट एंड डिक्लेयर इंटीजर ट्रिपल स्टार r. r मीन्स थर्ड पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल हम लोग डिक्लेयर कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, ट्रिपल पॉइंटर. ओके फाइन, ये डबल पॉइंटर, दिस वन इज व्हाट, ट्रिपल पॉइंटर. क्लियर? जस्ट राइट डाउन द r सेमीकोलन. ओके, दिस इज व्हाट, ट्रिपल पॉइंटर. जस्ट गिव द नेम हियर, दैट इज ट्रिपल. यस फाइन, सो जस्ट गिव द, यस ट्रिपल पॉइंटर. फाइन, नाउ q इक्वल टू एम्पर्संड ऑफ p को टैप करके हमें क्या करना है, एंटर करके वी हैव टू डिक्लेयर, मतलब ये r वेरिएबल क्या करेगा, अभी r holds the address of whom, r holds the ampersand of whom, q. Another, yes, another pointer type of variable, that is ampersand q. Very good. Now again we have to display c out r, then c out star r, then c out double r, c out triple r. So we have to see the output of all these concepts. Okay, yes, first of all c out r, then c out star r, then double star r. Okay, then and l. Okay, then again c out triple star. Yes, now we have to check the output of pointer type of variable. Okay, fine. So I hope everyone clear the concept of pointer. Okay, just see the output now. Okay, again, yes, we have to recall whole the output. Okay, from first line. So everything, every output statement should be clear, dear students. Okay, so just go down upper side. X spell. Okay, fine. It's good. We have to check the output now. Yes. अभी हम कहाँ से start करेंगे? Yes. Go to the upper side. No doubt. We have to check only last four lines, right? 1, 2, 3, 4 lines we have to check. So हम लोग bottom to up जाते हैं. So just concentrate. Triple last वाली line में बोल रही हूँ. See out triple star r. मतलब उसने क्या display किया? 10. Why?
why the 10 is displaying? I am talking about the last line of output as well as last line of our code. 10 क्यों डिस्प्ले किया? मतलब ट्रिपल पॉइंटर का मीनिंग क्या हुआ? पहला स्टार आर मीन्स इट होल्ड्स द एड्रेस ऑफ अनदर पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल, दैट इज किसका एड्रेस? क्यू का. देन दूसरा स्टार मतलब क्यू ने जिस पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल को होल्ड किया उसकी वैल्यू, मतलब अगेन एड्रेस. तीसरा स्टार उस पी का, जो पी ने पॉइंटर टाइप ऑफ वेरिएबल होल्ड किया है उसकी वैल्यू, दैट इज 10. दैट्स व्हाई ट्रिपल स्टार डिस्प्ले द आउट ऑफ आउटपुट ऑफ एक्स वेरिएबल. आई होप एवरीवन क्लियर नाउ. ओके, स्टार ऑलवेज इंडिकेट्स वैल्यू, बट जब व्हेन वी से दैट सिंगल पॉइंट, डबल पॉइंटर एंड ट्रिपल पॉइंटर, एट द टाइम इट होल्ड्स द वैल्यू. वैल्यू एक्चुअली क्या है? एड्रेस ही है. Getting it what I'm saying? It holds the address of another type of pointer variable. Getting it what I'm saying? Okay, fine. Second last value check karo. What is the second last value? That is C out star star R. So star star R matlab double star R kya display kar raha hai? Just check the second from bottom to top. Main last wala jo second line uske bare mein bol rahi hu, uska address hai BB84. Yes, I am talking about the last four digit. BB84. So BB84 ये किसका एड्रेस है? किसका एड्रेस है? किसका एड्रेस है? ऊपर स्टार स्टार क्यू को मैंने डिस्प्ले किया था, उसके पहले स्टार क्यू. स्टार क्यू मतलब वो पी का एड्रेस हो गया. आई होप एवरीवन एग्री विद दिस. डबल स्टार मींस पहला स्टार आर मींस क्यू का एड्रेस. ओके, और दूसरा स्टार मतलब वो क्यू ने कौन से वेरिएबल का मेमोरी को होल्ड किया, दैट इज पी. तो पी का एड्रेस क्या हो गया? BB84. आई होप एवरीवन क्लियर इट. इट्स क्लियर. अभी आप लोगों को क्रॉस चेक करना होगा ये 84 आउटपुट. तो आप लोग आउटपुट स्क्रीन में से सेकंड फ्रॉम टॉप टू बॉटम सेकंड लाइन चेक कर सकते हो, और सेकंड लाइन में डिस्प्ले हो रहा है यस BB84. मतलब जो मैंने अभी ये भी क्रॉस चेक करना होगा, तो मैंने स्टार स्टार क्यू डिस्प्ले किया है. स्टार स्टार क्यू दिख रहा है सबको? स्टार स्टार क्यू, उसके ऊपर जो एक स्टार क्यू है, getting it what I'm saying? स्टार क्यू वो आपको इंडिकेशन देगा. स्टार स्टार क्यू क्या कर रहा है? वैल्यू डिस्प्ले कर रहा है, और क्यू क्या है? पी का एड्रेस. मतलब वो और दोनों मैच हो. समझ में आया सबको? It's clear to all. You can analyze it very well, but I am again explaining this point. Clear to all? If it's any difficulty, समझ में आ रहा है? और तीसरा star R means, yes, star R means क्या display कर रहा है वो? What is the value now? Single star R. Single star R means it holds the address of Q. तो single star R क्या कर रहा है? फ्रॉम बॉटम टू मैं कौन से लाइन की बात कर रही हूँ? प्रोग्राम में भी फ्रॉम लाइन नंबर व्हाट? स्टार आर मींस लाइन नंबर 20 की बात कर रही हूँ. मतलब नीचे से आउटपुट क्या आएगा? 1 2 3. 90 की बात कर रही हूँ. 90 जो एड्रेस है वो 90 किसका है? स्टार आर मींस क्यू का एड्रेस. क्लियर टू एवरीवन? अभी क्यू का जो एड्रेस है, आप बोलेंगे मैडम BB90 है क्या? यस, यू कैन क्रॉस चेक इट यूजिंग अ लाइन नंबर 16 का जो आउटपुट है क्यू, वो क्या है? एड्रेस ऑफ क्यू है, उसको होल्ड किया है स्टार आर ने. स्टार आर मतलब 90. आप लोग आउटपुट में अपर साइड में जो लाइन दिख रही है, एक नंबर की लाइन आउटपुट स्क्रीन में, दैट इज BB90, वो और वो मैच हो रहा है. आई होप एवरीवन क्लियर नाउ. वी आर नॉट सिंप्लीफाइंग द एड्रेसेस हियर बिकॉज इट्स अ मेमोरी एड्रेस. जहां पे मेमोरी में फ्री स्पेस मिलता है वहां पे वेरिएबल को स्टोर किया जाता है. What it what I'm saying? Yes. And single check the line number 19 in coding, that is C out R. R में क्या display होगा? What is the display here? R में क्या display होगा? Anybody? R मतलब उसका खुद का address. और R मतलब line number 19. So R की value क्या है? उसका खुद का address क्या है? BB88. फ्रॉम बॉटम टू टॉप आप लोग आउटपुट स्क्रीन में देख सकते हो, फोर्थ नंबर की जो लाइन है 0x लास्ट वाली डिजिट में बोल रही BB88. दिस इज द एड्रेस ऑफ आर. व्हाट इट व्हाट आई एम सेइंग? सो ऐसे आप लोग 100 पॉइंटर्स यूज कर सकते हो, और अकॉर्डिंग टू दैट यू कैन एक्सेस द वैल्यू ऑफ वेरिएबल. पॉइंटर ये कंसेप्ट क्या है? सीधा खाना खाना पसंद नहीं है तो टेढ़ा होके खाना है. व्हाट इट
खाना तो पेट में जाने वाला है. आई होप एवरीवन क्लियर द नॉन टेक्निकल एग्जांपल. वैल्यू एक्सेस करनी है बट वो सीधी तरीके से नहीं करनी है, थोड़ा घुमा फिरा के करनी है. ओके सो आई होप एवरीवन क्लियर नाउ. वैसे आप लोग कितने फोर पॉइंटर फिफ्थ पॉइंटर से कितने भी पॉइंटर्स लगा सकते हो. और डोंट जस्ट रिमूव द फियर अबाउट पॉइंटर. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट. जितना आप लोग सॉल्व करोगे उतना आपको इंटरेस्ट आता जाएगा. क्लियर टू एवरीवन? फाइन. ओके सो आई होप इट्स क्लियर टू ऑल. एनी डाउट प्लीज गिव मी द एक्नॉलेजमेंट ऑफ इट. क्लियर ऑल? यस मैम. There is no doubt. Fine. So pointer concept clear होगा. वैसे आप लोग fourth भी pointer लगा सकते हो. Just give one example. Just adding for your information. Just add one pointer variable also. Yes. That is. Just integer. S लेते हम लोग. Integer star star star. We can say. Integer, then yes, s. Okay, now you can check. मतलब अभी s क्या करेगा? S hold the address of r. Yes, s क्या hold करेगा address of? Yes, we have to write here. That is. Yes. Before that, we have to write one statement here. S equal to ampersand of R. Before C out, R equal to ampersand of Q. Yes, S equal to ampersand of R. Okay, fine. Means abhi ye fourth pointer ho gaya. Okay, now one important thing is here. I am quoted here. Okay, before displaying it, I hope everyone clear how to display it. Yes, yes. Okay, fine. Before that, yes, one important line we have to type Prachi here. That is C out. Okay, you just display it and then enter it, enter karo, then again we have to display. Just maine bola x kya, x ko kon hold kar raha hai? P hold kar raha hai. Okay, P equal to ampersand of x. Just write it down. C out ampersand of P, ampersand P display karo, enter, enter. Okay, so we'll check the output first. Ampersand of P kiya to kya display hona chahiye? Whether it is supportable or not, an online GDB we have to check. Last line of our program, okay? Yes. Yes. It gives the output, correct. Okay, matlab, aap log directly, aapko address bhi print karna hoga. तो डायरेक्टली हम लोग cout ampersand of p कर सकते हैं. बट इन सी लैंग्वेज वी हैव टू गिव द परसेंट यू एक्सेस स्पेसिफायर, अदरवाइज इट्स नॉट डिस्प्ले. मतलब वहां पे परसेंट यू मींस एड्रेस एंड परसेंट डी मींस इंटीजर, परसेंट एस मींस स्ट्रिंग. लाइकवाइज वी हैव टू गिव, बट हियर इट्स नॉट नेसेसरी. डायरेक्टली वी हैव टू प्रिंट इट. जस्ट हियर cout ampersand of p मींस इसका एड्रेस डिस्प्ले कर रहा है p का. वी कैन चेक दिस आउटपुट ऑल्सो. Okay, so we can display the address of P likewise. Okay, again we have to make the modification here. C out ampersand of P. Give the bracket here. Ampersand of P. Last line. Yes. Just give the bracket. Rounded bracket. Yes. Just round. In ampersand P should be in rounded bracket. Okay, just remove this. Okay, and do the star. Yes, give the star here. Just check the output of it. Okay, run it now. Yes, run now. Okay, fine. Now we have to check the output of last line. Yes, just check the output here. Ampersand of P of star, मतलब P का address उसकी value हम बोल रहे हैं. तो यहाँ पे just check second answer star star. जो अपना output window में second जो line है 325C. Wait wait yes yes क्या display हो रहा है?
नो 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 इट्स एड्रेस राइट, क्या डिस्प्ले हो रहा है देखो, अभी मैं यहाँ से रिवाइज करती हूँ। पहले हम लोग एस का खत्म करते हैं, ट्रिपल स्टार आर मतलब 10 डिस्प्ले हो गया, सी आउट एस लाइन, आई एम टॉकिंग अबाउट लाइन नंबर 25, यस इट्स राइट प्रच, रहने दो वैसे, ओके। सो व्हाट आई एम टेलिंग यू, जस्ट कॉन्सेंट्रेट, लाइन नंबर स्टार स्टार आर तो खत्म हो गया, 24 का खत्म हो गया, वो 10 वैल्यू आ रही है। जब एस मैंने प्रिंट किया तो एस मतलब एस का एड्रेस आ गया 10 के बाद, आउटपुट विंडो में देखो मैं बोल रही हूँ लाइन नंबर 25 का आउटपुट दैट इज 3270, ये किसका एड्रेस हो गया, एस का, बिकॉज वी आर डिस्प्लेइंग सिंपल एस, ओके। देन स्टार एस किया, स्टार एस मींस एस होल्ड द एड्रेस ऑफ आर, तो आर का एड्रेस वो डिस्प्ले कर रहा है लाइन नंबर 3 इन आउटपुट दैट इज 3260, ओके। देन डबल स्टार एस, सो डबल स्टार एस मींस पहला स्टार एस मींस किसका एड्रेस, आर का, दूसरा स्टार मींस आर किसको होल्ड कर रहा है, क्यू को, मतलब क्यू का एड्रेस यहाँ पे आया, दैट इज आई एम टॉकिंग अबाउट द लाइन नंबर 27, मतलब मेरी लाइन नंबर आ गई आउटपुट विंडो में 4, दैट इज 68, ओके। नाउ आई एम डिस्प्लेइंग ट्रिपल स्टार एस, ट्रिपल स्टार एस मतलब क्या आएगा, व्हाट इज द ट्रिपल स्टार एस, ट्रिपल स्टार एस मतलब एस किसको होल्ड कर रहा है एड्रेस, आर, आर किसको होल्ड कर रहा है, क्यू, क्यू किसका होल्ड कर रहा है, पी, मतलब यहाँ पे कौन सा आएगा, पी का एड्रेस आएगा, व्हाट इट व्हाट आई एम सेइंग, ओके। थर्ड इसमें देखो ट्रिपल स्टार एस पी का एड्रेस, एंड द फोर्थ स्टार, जस्ट चेक इट हियर, फोर्थ स्टार जो है 1 2 3 4, इसका मतलब है लास्ट का, पी किसको होल्ड कर रहा है, एस किसको होल्ड कर रहा है, आर को, आर किसको होल्ड कर रहा है, आर किसको होल्ड करता है, क्यू को, क्यू किसको होल्ड कर रहा है, पी को, पी किसकी वैल्यू होल्ड कर रहा है, एक्स की, वो क्या है 10, दैट्स व्हाई डिस्प्ले 10 वैल्यू। आई होप एवरीवन एग्री विद दिस, इट्स क्लियर टू ऑल, ये समझ में आया सबको, और उसके बाद यहाँ पे फिर से एड्रेस क्लियर हो रहा है सबको, एनी डाउट नाउ, इफ एनीबडी हैविंग डाउट यू कैन आस्क, नो प्रॉब्लम। एंड द लास्ट वन दैट इज सी आउट स्टार एम्परसेंड पी, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इट, मतलब आप इतने कॉम्बिनेशन करके देख सकते हो हाउ द आउटपुट विल डिस्प्ले, एम्परसेंड ऑफ क्यू स्टार, एम्परसेंड ऑफ पी स्टार, एम्परसेंड क्यू डबल स्टार, यू कैन चेक, यू कैन ट्राई ईच एंड एवरी कंसेप्ट ऑफ पॉइंटर्स, ओके। बेसिक कंसेप्ट एक बार पॉइंटर के क्लियर होंगे तो आप arithmetic pointers के concept कर सकते हो, this is very basic concept, okay? I hope everyone cleared this, any doubt now? Any doubt? No, ma'am. Okay, so यहाँ पे one एक important बात मैं last वाला explain करना चाहती हूँ, ये देखो line number 28 का जो output है triple star s means मुझे बोलो अभी किसका address, किसका जो address है उसकी value है, मतलब star s R, then star, double star S मतलब Q, triple star S मतलब P, okay, वो address, और यहाँ पे वो क्या कर रहा है, देखो वही answer दिखा रहा है, see out ampersand of P, मतलब जो एक P का address है उसकी value, तो वो क्या display कर रहा है, P का address display कर रहा है, what I'm saying, remove, yes Prachi, just remove, in last statement क्या remove करो, star remove करो, ampersand P से, क्या डिस्प्ले कर रहा है, दैट वी नीड टू सी, यस रिमूव स्टार एंड जस्ट डिस्प्ले एम्परसेंट ऑफ पी, यस यस करेक्ट, वो क्या डिस्प्ले कर रहा है, 68, 68 मतलब टॉप पे जाओ, वहां पे हमने क्या किया है, पी का एड्रेस डिस्प्ले किया है, देखो वो और वो सेम होना चाहिए, ये देखो 6 दिख रहा है सबको, सो लाइक वाइज वी कैन डिस्प्ले द आउटपुट इन डिफरेंट वे, ओके, मतलब सीधी वैल्यू एक्सेस नहीं करनी, थोड़ा घुमा फिरा के हम वैल्यू को एक्सेस कर रहे, दिस इज अ कंसेप्ट ऑफ पॉइंटर, बट पॉइंटर इज वेरी वेरी यूजफुल इन प्रोग्रामिंग, वी कैन इजीली एक्सेसिंग द डेटा, पॉइंटर इज अ डायनामिक मेमोरी एलोकेशन, ये सबसे बिगेस्ट एडवांटेज है, और उसका यूज करके हम लोग लिंक लिस्ट को कैसे बनाने वाले हैं, एरे और लिंक लिस्ट का क्या डिफरेंस है, दैट विल सी इन नेक्स्ट लेक्चर, ओके, क्लियर टू ऑल, एनी डाउट नाउ, यस एनी डाउट, इफ एनीबडी हैविंग डाउट यू कैन आस्क द क्वेश्चन, नो प्रॉब्लम, ओके, आई होप क्लियर नाउ,
Yes, dear student. Any doubt till? Okay, fine. So my ma'am. Okay, fine. So now we are going to start the next question point, that is array arithmetic. Okay. So array ka arithmetic kaise execute hota hai, wo hum logo ko dekhna hai. Matlab using array, how the pointer will do. Okay. Okay. So now we'll stop today. Okay. Now in next lecture, we are going to see. And tomorrow, and today's practical, we are going to see the linked list implementation. Okay. I hope, yes, stop the recording, Prachi.